गाइस ये देखो तोता का पक्षी बच्चा, हमिंग बर्ड। वो कितनी गुस्से में बैठा है, बड़ा ही क्यूट लग रहा है गाइस। ये छोटे छोटे दो बच्चे डक के और जी मॉम डक, इनकी तो ये देखो शोभा देखते ही बनती है। वाह, ये भी स्पैरो क्लास की बर्ड है, दाना चुग के अपना पेट भरती है। ये सारी छोटी छोटी बर्ड, चींटियाँ, छोटे कीड़े और दाने चुग कर ही अपना जीवन यापन करती हैं। अगर आपको बर्ड से संबंधित वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज़।